पठिंटा फ्रीद कोड़ी पुलिस ने बीते देनी सी कैटगरी दे गैंक्स्टर काला सेखों नू गिरिफ्तार कीता है जे समय पुलिस ने गिरिफ्तार करन्द गई ओ अपने किसे रिष्टेदार दे खेट दे वेच ट्रैक्टर चला रहा सी पुलिस ने आउध्या दे के ओ ट्रैक्टर समे थी ओ तो फरार हो गया ते पुलिस ने वी किलोमेटर तक उस दा पिछा कीता इस दुरान गैंग्स्टर वल्लों शोशल मीडिया ते वीडियो बना के अपनी जान बचाउन दी गोहार वील काई गई अधर बचार जि पुलिस अधर पिचाड ऑग वाग रखाटी है ताव वीडियो जे साफ तरते देखा जा सकता है कि केस तरह है गैंग्स्टर पुलिस को अपनी चार्प चाउंडी को हांतारी है गैंग्स्टर पुलिस में उस्की लाची बोल पार देखा ज़ास में हाधनी। कर दो को पूरा विखे बाई त्रीग नुको इंसिदेंट फारिंग इंसिदेंट होया सीगा उदे जड़े अक्यूज सीगे उना नो एस बंदे ने वेपन सप्लाई किते सीगे उस इंफोर्मेशन ते इनाने इंफोर्मेशन सी भी उपनी मासी दे कर चसी बाग वाले उथे उ दे बंदा अपने मासी दे ट्रेक्टर ना उना खेत वा रहा सीगा तो जो दो ने देख्या भी पॉलस सारे पास से आगी है तो उतों ट्रेक्टर पर जा लिया ते बकी ना दे दसन मताबक जो यह इंस्पेक्टर सीगे जैतों दे फ्रीद को ती पॉलस पार्टी सीगी तो कि उस बंदे ने अपने अ अपने धूराने जो दो पाज रहा थी ओंड़ो यह पने अपनों नों फिस्तिल दिना फायर किता है गा उदे लात तय वेचे लगी बोली यह उदी डिरेक्सिन तो पता लागजेगा भी अ पॉलस दी कोली लगी है प्रेंसिक एनलसेश हो जानका पुलिस दी गोली लगी है कि उन्हें आप मारी और ज़दा दे केसिज दा है कि गेंस्ट ग्यारां केसिज ने रिंजिंग फ्रों 302-307 पच्ची आर्म जाक्त दे है गया है तो ना ते ये बेलते सी कि सी केटेगरी दा कैज़ा है अलीशा बेगम एक और द द दुखी और द ही समझ सक दिया है रोहानिय ते काली शक्तियां दी मालकन दुनिया द सब तो चमतकारी इल्म मेरे कोल है मेरे कीते नू कोई काट नहीं सकदा काला इल्म करना आते तोड़ना हार इक दे वास दी गाल नहीं परिशानी जिमें लब मैर पति पतनी चे चकड़ा सोतन दुश्मन्त चुटकारा तलाग केस बुरे सपने विदेश जात्रा बुरी संगज नशा चुड़ाना विमारे चे दवा ना लगना वशीकरानिक सच्चाई है वशीकरन करवाओ मन चाहा प्यार पाओ की तो हड़ी किसमेंच लोटरी द योग ह जा नई सच्चाई जानो लोटरी नमबर पाओ पामिछे सो निंजा होवी जा लोटो मैक्स ग्यारा केंटेज करवाओ हर परिशानी दा हाल कार बैठे अज टांपेपर ते लेके लवो कम दी गरेंटी जा कहने तो बाहर है तुरत संपर करो तो हड़ी हर गल गुपत रखी जावेगी अलीशा बेगं